दोस्तों, ये एक एक्सटर्नल मल्टीपर्पस पावर स्ट्रिप है जिसे आप हमारे नॉर्मल भाषा में पावर प्लग्स कह सकते हैं। एक्सटर्नल पावर प्लग ये एल्पेक्स कंपनी का है, मेड इन इंडिया एक प्रोडक्ट है और ये शॉक प्रूफ भी है। जाहिर सी बात है कि आजकल हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स जो डिवाइसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं मार्केट में, हम उसे यूज़ करते हैं, चाहे वो स्पीकर हो, कंप्यूटर हो या और भी बहुत सारे डिवाइसेस हैं जो हम अपने घर में यूज़ करते हैं। तो ऐसे में आपके घर में हो सकते हैं बहुत कम प्लग पावर पॉइंट्स होते हैं और कभी कभार क्या होता है आपके घर में बहुत इलेक्ट्रिसिटी जाती होगी और या तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का कुछ ऐसा शॉर्ट सर्किट होता है जिससे आपके डिवाइसेस ख़राब भी हो जाते हैं। तो ऐसे में आपको एक एक्सटर्नल पावर प्लग की यूज़ करना चाहिए, जिससे सबसे पहली बात आप शॉक प्रूफ भी रहेंगे। बट मैंने सोचा क्योंकि आजकल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बहुत बढ़ गए हैं, तो आजकल अगर इलेक्ट्रिसिटी जाती आती रहती है तो ऐसे में आपके डिवाइसेस ख़राब भी हो सकते हैं या आपको शॉक्स भी लग सकते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसे प्रोडक्ट आपके सामने लाऊं जिसके आपको फ़ायदे मिले। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसा है। तो बॉक्स में और कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको ये एक्सटर्नल आप देख सकते हैं एक मल्टीपर्पस आपको प्लग मिलेगा। इसमें 4 प्लग्स हैं। आप इन चारों में यानी कि 4 तरीके के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगा सकते हैं और फिर उसका यूज़ कर सकते हैं सेम टाइम पे। ये आप देख सकते हैं इस वायर को कंपनी की तरफ से बांधा हुआ है। वैसे इसमें कोई वारंटी नहीं है, बट मेरे हिसाब से ये एक अच्छा प्रोडक्ट है, मेड इन इंडिया है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार ट्राई किया जाए। आप देख सकते हैं ये काफ़ी लंबा इसका वायर है। ये देखिए, ये जो पावर प्लग है ये आपको मेन जो पावर प्लग इन होता है वहाँ पे आपको मतलब इसे अटैच करना पड़ेगा और फिर इसको रख के आप इसमें चाहे 1 से लेकर 4 इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को इसमें चला सकते हैं। ये एक स्विच है, जैसे आप इसे प्लग इन करने के बाद जब आप इसे ऑन करेंगे तभी ये ऑन होगा और आप इसमें कोई भी डिवाइस का मतलब पावर जो अडेप्टर है वो लगा के यूज़ कर सकते हैं। इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये शॉक प्रूफ है और सबसे अगर आपके घर में मतलब बच्चे हो या ऐसे जगह पे आप रहते हैं जहाँ पे मतलब जगह कम है और आपका ये ऑन है, आपके बॉडी का कोई पार्ट टच होता है तो आपको शॉक नहीं लगेगा। तो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और प्लस जो है इसमें इसका जो वोल्ट आप देख सकते हैं, इसमें डब्बे में मेंशन है 6 एम 240 वोल्ट ये सपोर्ट करता है। जो कि इसमें कुछ और चीज़ भी मेंशन है, जैसे कि ये देख सकते हैं आपका कंप्यूटर हो या कहीं आपका टीवी हो, कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे प्रिंटर हो, म्यूज़िक सिस्टम हो या लैपटॉप हो या इन्हीं की इक्विवेलेंट कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो, आप चाहे तो उसका यूज़ कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, आप शॉक प्रूफ रह सकते हैं और किसी भी तरीके का अगर आपको 1 से 4 डिवाइसेस यूज़ करना हो तो आप इस चीज़ को एक ही प्लग में लगा के फिर इसके अंदर उन डिवाइसेस का प्लग इन करके स्विच ऑन करके उसे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको मार्केट में इस कंपनी का अगर आपके आसपास मतलब अगर अडेप्टर नहीं आ रहा है, लेकिन इसमें जो फीचर्स हैं या खूबी है उस खूबी से मिलता जुलता कोई दूसरा अच्छा ब्रांड का अगर आपको एक्सटर्नल पावर प्लग मिल जाए तो प्लीज़ उन्हें यूज़ करिए, फिर अपने डिवाइसेस यूज़ करिए।